हाय दोस्तों, विशाल एयरकॉन चैनल में आप सभी का स्वागत है। ये विंडो एसी है, इसमें बहुत नॉइस हो रही थी। इसकी वजह से ये चेक किया तो इसमें इसका बेयरिंग ख़राब था। बेयरिंग हम नया इसमें चेंज करके ओके करके हम दिखाएंगे आपको। हमने इसका एक एक पार्ट खोल लिया है एसी का, और सारे एक एक पार्ट दोबारा से फिट करके फिर हम ओके करके आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो आगे शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को, जिससे कि आपको